अगर मिस्टर बीस्ट तुम्हें 30 दिनों के लिए किसी आइलैंड पर फंसा दे लेकिन ऐसे कैसे फंसा देगा? और बदले में $1 मिलियन ऑफर करे, हाँ भाई फंसा दे, मैं तो पैसे के लिए कुछ भी कर दूंगा। तो तुम कौन सा आइलैंड चुनोगे? जो सबसे अच्छा आइलैंड है वही चुनूंगा मैं तो। पहला आइलैंड, यहाँ ताज़ा पानी और हर जगह फल हैं, बस भाई यही अच्छा है, और क्या चाहिए फिर? लेकिन पूरे बीच पर जहरीले सांप फैले हुए हैं। नहीं यार, इस आइलैंड पे तो मैं नहीं रह सकता। दूसरा आइलैंड, यहाँ सिर्फ नारियल के पेड़ हैं, हाँ चलो ठीक है, इससे मैं काम चला लूंगा। लेकिन हर रात ठीक 8 घंटे के लिए ये लगभग पूरी तरह पानी में डूब जाता है। नहीं यार, पेड़ पे चढ़ के तो सो नहीं सकते, ये आइलैंड भी नहीं चलेगा। तीसरा आइलैंड, ये एक शांत आइलैंड है जहाँ कोई खतरा ही नहीं है। चलो ठीक है, यहाँ पर रह लूंगा मैं। अब यहाँ तक आए तो मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब भी कर दो।